بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي students امید ہے آپ کو object oriented programming کی جو میرے lectures ہیں جو میری کوشش ہے جو میرا ایک پوری تندہی تھی جس کی وجہ سے میں نے یہ کورس شروع کیا اور میری پوری کوشش تھی کہ میں اس کو آسان الفاظ میں آپ کو سمجھاؤں تو مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی اور میں نے بتا چکا ہوں آپ کو مسئلہ ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹس کر سکتے ہیں ٹھیک ہے جی تو یہ ایک ایڈوانس لینگویجز ہیں اس کے ایڈوانس لینگویجز کے کانسیپٹس ہیں تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ پہلے لیکچرز میں آپ سن کو آپ علامہ بن جائیں گے تو ہم نے بھی جب شروع کیا تھا تو ظاہر بات ہے جب پہلی دفعہ سنا تھا تو کنسپٹ ابھی کلیئر نہیں ہوا تھا تو بار بار پڑھنے سے بار بار دیکھنے سے ٹھیک ہے خود پریکٹس کرنے سے دنیا کا کوئی بھی کام ہو ایسا تو اس کے ساتھ اگر لگن ہو اور بار بار سے جڑا جائے تو پھر ذہن میں وہ چیز بیٹھتی ہے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں ایک دفعہ ویڈیو دیکھ لوں گا یا ایک دفعہ اس کو دیکھ کر میں بالکل ہی ماسٹر ہو جاؤں گا تو یہ آپ کی بھول ہے تو ہمارے وقتوں میں بھی اس طرح نہیں تھا ہم نے بھی اس طرح ہی سیکھا ہے ایک دفعہ دیکھا پھر دوسری دفعہ دیکھا کتابیں دیکھی ٹھیک ہے ویڈیوز دیکھی تو اس طرح ذہنوں میں بیٹھتی ہے کوئی بھی چیز ہو ضروری نہیں ہے یہ کوئی بھی چیز ہو تو اصول یہی ہے سیکھنے کا کہ آپ اس کے ساتھ اٹیچ رہیں اس کے ساتھ لگن کے ساتھ اس سے جڑے رہیں پھر ہی اللہ تعالیٰ اس کو ذہنوں میں ڈال دیتا ہے ٹھیک ہے تو آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ میں آج ایک نیا ٹاپک شروع کریں گے پولیمارفزم کا حصہ ہے جس طرح ہم نے آپ کو پتا ہے کہ پولیمارفزم شروع کی تھی تو اس میں یہ ایک ورچوئل فنکشن کا کانسیپٹ پایا جاتا ہے تو واٹ از اے ورچوئل فنکشن ان آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ ان پولیمارفزم ٹھیک ہے تو ورچوئل نام سے ظاہر جی ورچوئل کسے کہتے ہیں ایسی چیز جس کا وجود نہ ہو ٹھیک ہے ایگزسٹ نہ کرتی ہو ٹھیک ہے ہم تو لکھ تو دیں پروگرامنگ میں اس کا ذکر ہو لیکن بیسیکلی وہ فنکشن جو ہے موجود نہ ہو اٹ از ورچوئل کوئی بھی ایسی چیز ہو ٹھیک ہے تو ورچوئل فنکشن کا بھی مطلب یہ ہے کہ ہم ورچوئل فنکشن ڈکلیئر کریں گے آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ میں اور اس کا ہم ورچوئل اس کا کی ورڈ ہوتا ہے یہ فنکشن سے پہلے اگر لگا دیں تو وہ ورچوئل فنکشن بن جاتا ہے یہ کام کیا کرتا ہے کیوں لگاتے ہیں کس وجہ سے ہمیں اس کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں ٹھیک ہے تو پہلے یہ دیکھیں اس کی ڈیفینیشن ممبر فنکشن ہے ٹھیک ہے اف دیئر آر اے ممبر فنکشن وچ سیم نیم ان دا بیس کلاس اینڈ ڈیرائیو کلاس اگر بیس کلاس میں اور ڈیرائیو کلاس میں ایک جیسا فنکشن موجود ہو ایک جیسا نام والا فنکشن موجود ہو ٹھیک ہے تو اس کے پہلے بیس کلاس سے پہلے ورچوئل لگاؤ ایک ذہن میں بات یہ رکھیں ورچوئل فنکشن بیس کلاس میں یوز ہوتا ہے اس کو آپ بیس کلاس میں یوز کریں گے وہ بھی پبلکلی ٹھیک ہے تو ڈیرائیو کلاس میں اسی نام کا ایک دوسرا فنکشن ہوگا لیکن اس سے پہلے ورچوئل نہیں لکھا ہوگا تو ورچوئل کو لفظ جو لکھا ہوگا نا وہ صرف اور صرف بیس کلاس میں لکھا ہوگا یاد رکھیں تو کہتا ہے اگر بیس کلاس میں اور ڈیرائیو کلاسز میں ایک جیسے نام والے فنکشنز ہوں اور پہلے ورچوئل لکھا ہو تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ورچوئل فنکشن کا کنسیپٹ ہے کیوں یوز کرتے ہیں جی فنکشنز گیو پروگرامر کیپیبلٹی ٹو کال ممبر فنکشن آف ڈفرینٹ کلاس بائی سیم فنکشن کال ڈپینڈنگ امان ڈفرینٹ کانٹیکسٹ تو پروگرامر کو یہ کیپیبلٹی دیتا ہے کہ آپ فنکشنز کو مختلف فنکشنز کو نام ایک جیسے ہوتے ہیں ٹھیک ہے ان کو ہم کال کر سکتے ہیں لیکن ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں مختلف انداز میں ہم کال تو کریں گے فنکشنز کو ٹھیک ہے ایک دوسرے فنکشن کو کال کرتے ہیں جیسے کہ آپ کو اوپس میں بتایا گیا تھا لیکن ہم پروگرامر کو یہ فیسلٹی مہیا کی جاتی ہے کہ آپ ورچوئل فنکشن کے ذریعے آپ فنکشن کو کال تو کریں مختلف کلاسوں میں ڈفرینٹ کلاسز میں ٹھیک ہے لیکن اپان ڈفرینٹ کانٹیکسٹ مختلف انداز میں آپ اس کو کال کر سکتے ہیں کیا انداز کا کیا مطلب ہے تو ہم یہ بھی پروگرام کریں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی ٹھیک ہے تو یہ آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کا اور یعنی کہ پولیمارفزم کا بہت ہی اہم فیچرز ہے ورچوئل فنکشن ٹھیک ہے نیچے لکھا ہوا بھی آپ کے سامنے
ये वर्चुअल फंक्शंस की कुछ रूल हैं, ये देखें आप। ठीक है, ये अभी हम प्रोग्राम आगे करेंगे, तो उसके प्रोग्राम को आपको समझाया गया है। इफ यू वांट टू एग्जीक्यूट द मेंबर फंक्शन ऑफ डिराइव क्लासेस देन यू कैन डिक्लेयर डिस्प्ले, कोई भी फंक्शन हो, डिस्प्ले हो या कोई भी नाम दे दें, ठीक है, इन द बेस क्लास वर्चुअल विच मेक दैट फंक्शन एग्जिस्टिंग इन अपीयरेंस ओनली, बट यू कैन नॉट कॉल दैट फंक्शन। अगर आप उससे पहले वर्चुअल लगा देंगे किस और बेस क्लास में लगाएंगे, अच्छा आपको मैंने पहले बता चुका हूँ वर्चुअल फंक्शन का कंसेप्ट, बेस क्लास में लगाएंगे, उससे पहले रिजर्व ये जो एक वर्चुअल का नाम है ये आपने लिखना है, तो आपका फंक्शन जो है वो वर्चुअल बन जाएगा। ठीक है, इन ऑर्डर टू मेक फंक्शन वर्चुअल यू हैव टू एड कीवर्ड फंक्शन इन फ्रंट ऑफ द फंक्शन। अच्छा, रूल्स हैं कुछ वर्चुअल फंक्शन के, देख लें आप, कानून है ये, बड़े जबरदस्त हैं, ये देख लें पहले आप। तो वर्चुअल फंक्शन शुड नॉट बी स्टेटिक, स्टेटिक नहीं होना चाहिए, ठीक है, एंड मस्ट बी मेंबर ऑफ द क्लास, और वर्चुअल फंक्शन क्लास का मेंबर होना चाहिए, स्टेटिक ना हो, ठीक है, और क्लास का मेंबर हो। और वर्चुअल फंक्शन में भी डिक्लेयर्ड एज अ फ्रेंड ऑफ एनदर क्लास, फ्रेंड दूसरी क्लास में जो हम फंक्शन यूज करेंगे यानी कि डिराइव क्लास में, वो बेस क्लास का फ्रेंड होना चाहिए, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्ट पॉइंटर कैन एक्सेस वर्चुअल फंक्शंस। हाँ, वर्चुअल फंक्शंस को एक्सेस करने के लिए हम उसमें ऑब्जेक्ट पॉइंटर का यूज करेंगे, जैसे अभी हम प्रोग्राम में करते हैं, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन कैन नॉट बी डिक्लेयर एज अ वर्चुअल, ठीक है, कंस्ट्रक्टर को आप वर्चुअली फंक्शन के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, जबकि डिस्ट्रक्टर को आप कर सकते हैं, डिस्ट्रक्टर कैन बी डिक्लेयर एज अ वर्चुअल, ये जहन में रहे, ठीक है, वर्चुअल को कंस्ट्रक्टर को आप नहीं कर सकते। कंस्ट्रक्टर आपको पता है कि क्लास का नाम और फंक्शन का नाम अगर एक जैसा हो तो वो कंस्ट्रक्टर कहलाता है, और कंस्ट्रक्टर हमने बड़ी तफसीली तौर पर क्लास ली थी, तो आप ये लेक्चर दोबारा सुन सकते हैं वो कंस्ट्रक्टर का। तो कंस्ट्रक्टर को हम वर्चुअल फंक्शन के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, डिस्ट्रक्टर को हम कर सकते हैं। वर्चुअल फंक्शन मस्ट बी डिफाइंड इन द पब्लिक, जैसे कि मैंने आपको बताया पब्लिक सेक्शन में, बेस क्लास में यूज होगा वर्चुअल फंक्शन, और वो पब्लिकली होगा, आप उसको प्राइवेट भी नहीं कर सकते, प्रोटेक्टेड भी नहीं कर सकते, पब्लिक सेक्शन में इसको हम यूज करेंगे। इट इज ऑल्सो पॉसिबल टू डिफाइन द वर्चुअल फंक्शन आउटसाइड द क्लास, और ये भी मुमकिन है कि आप वर्चुअल फंक्शन को यूज करें क्लास से बाहर, ये भी हम मुमकिन होता है, ठीक है। तो जहन में ये रहे कि पब्लिकली हम इसको यूज करते हैं। इट इज ऑल्सो पॉसिबल टू रिटर्न अ वैल्यू फ्रॉम वर्चुअल फंक्शन लाइक अदर फंक्शन, दूसरे फंक्शनों की तरह ये भी आपको रिटर्न करके कोई टाइप वैल्यू दे सकता है, टाइप नहीं, रिटर्न करके कोई भी वैल्यू दे सकता है दूसरे फंक्शनों की तरह। द प्रोटोटाइप ऑफ अ वर्चुअल फंक्शन इन द बेस एंड डिराइव्ड क्लास शुड बी एग्जैक्टली द सेम, अच्छा प्रोटोटाइप एक जैसे होने चाहिए, ठीक है, वर्चुअल फंक्शन के जो प्रोटोटाइप्स हैं वो बेस क्लास में और डिराइव क्लास में एक जैसे हो। प्रोटोटाइप आपको पता है फंक्शंस के ब्रैकेट के अंदर जो टाइप्स लिखी होती हैं, ठीक है, अगर वो इंटीजर है तो वो भी बेस क्लास में भी इंटीजर हो और डिराइव क्लास में भी इंटीजर हो, तो कहते हैं प्रोटोटाइप सेम हो, याद रखे शुड बी एग्जैक्टली द सेम, क्यों, इन केस ऑफ द मिसमैच, अगर कहते हैं मिसमैच हो गया द कंपाइलर निगलेक्ट द वर्चुअल फंक्शन मैकेनिज्म एंड ट्रीट्स देम एज अ ओवरलोडेड फंक्शन, अगर ये जो प्रोटोटाइप है वो मिसमैच है या गलती से आगे पीछे है तो कंपाइलर उसको वर्चुअल फंक्शन के तौर पर नहीं लेगा, उसको फंक्शन ओवरलोडेड के तौर पर ले लेगा, ये याद रखें, ठीक है। तो प्रोटोटाइप एक जैसा होना चाहिए। तो अर्थमेटिक ऑपरेशन कैन नॉट बी यूज्ड विद बेस क्लास पॉइंटर, अर्थमेटिक ऑपरेशन यूज नहीं कर सकते आप बेस क्लास पॉइंटर में, जैसे कि हम प्रोग्राम में भी करेंगे तो आपको समझ आएगी। इफ द बेस क्लास कंटेन द वर्चुअल फंक्शन एंड इफ द सेम फंक्शन इज नॉट रिडिफाइंड इन द डिराइव क्लास इन दैट बेस क्लास फंक्शन इज इनवोक्ड, तो अभी मैंने बताया कि यार वर्चुअल फंक्शन जो है आमतौर पर बेस क्लास में यूज होता है, हम इसको बेस क्लास में यूज करेंगे और वही नाम जो है वो डिराइव क्लास में, वो डिराइव यानी कि चाइल्ड क्लास में रिडिफाइन करेंगे, ठीक है ना, उधर वर्चुअल का फंक्शन वर्चुअल का कीवर्ड नहीं लगाएंगे, डिराइव क्लास में वर्चुअल का कीवर्ड नहीं लगाएंगे, वर्चुअल का कीवर्ड सिर्फ बेस क्लास में लगाएंगे।
इसमें जो ऑपरेटर यूज होता है वो ऑपरेटर कीवर्ड यूज फॉर ऑपरेटर ओवरलोडिंग आल्सो सपोर्ट्स वर्चुअल मैकेनिज्म। एक ऑपरेटर यूज होता है, आपको मैंने बताया था, ठीक है, वो हम यूज करेंगे उसमें। जी, उस ऑपरेटर का नाम था मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, ठीक है, वो जो डैश था और आगे ग्रेटर देन का साइन था ना, उसको हम मेंबर एक्सेस ऑपरेटर यूज करते हैं इस वर्चुअल फंक्शन में, देखेंगे अभी। अब तो ये देखें प्रोग्राम है, इसके जरिए आप समझे वर्चुअल फंक्शन को, ठीक है। देखें इसमें बी क्लास है, वो बेस क्लास है, ठीक है। अब बेस क्लास के अंदर देखें फंक्शन इस्तेमाल हो रहा है वर्चुअली है, देखें वर्चुअल की वर्ड लगाया और वर्चुअली है, तो मैंने भी बताया कि वर्चुअल फंक्शन बेस क्लास के अंदर अंदर यूज होगा, ठीक है। अब ये देखें डी वन क्लास है, ये डिराइव क्लास है, किसकी, बेस क्लास की, ये इसकी डिराइव क्लास। अच्छा, ये देखें ये भी डिस्प्ले है, लेकिन यहाँ मैंने कीवर्ड वर्चुअल नहीं लगाया, तो जैसे मैंने बताया कि वर्चुअल का कीवर्ड सिर्फ बेस क्लास में यूज करेंगे, ओके। फिर नीचे दूसरी डी टू, ये दूसरी डी टू जो है ये दूसरी डिराइव क्लास है बेस क्लास की, ठीक है। तो इसमें दो बेस क्लासेस हैं, समझ आई ना, तो एक बे सॉरी दो डिराइव क्लासेस हैं डी वन डी टू और एक बेस क्लास है बी, सिर्फ क्लास बी, ओके। अब जरा गौर से देखें इसमें ऑब्जेक्ट्स कितने, जी ऑब्जेक्ट कितने, डी वन डी टू, टू ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। और ये जो स्टार बी नजर आ रहा है ये क्या है जी, ये पॉइंटर है, और पॉइंटर बी क्या है जी, बी बेस क्लास है, तो ये पॉइंटर है और न्यू पॉइंटर हम स्टार डिक्लेयर करते हैं, ठीक है, आपको बताया था। वो डी वन डिराइव क्लास, ठीक है, डी टू डी वन जो है ये डिराइव क्लास है, ये भी डिराइव क्लास है, और ये डी वन ये डी टू जो छोटा स्मॉल है ये ऑब्जेक्ट है। अब हो रहा क्या है देखें गौर से देखें, अब नीचे आए ये दूसरी बेस क्लास यानी कि बेस क्लास थी, ठीक है, अब उसको हमने गौर से देखें ये बी स्टार स्टार बी था ना, ये पॉइंटर था ना, ये भी पॉइंटर है, ठीक है। अब पॉइंटर को मैंने डिक्लेयर करना है तो एट द रेट ऑफ डी वन के जरिए करूंगा। आप ये वाला देखें, ये वाला ऑपरेटर का मैं नाम ले रहा था मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, तो बी मेंबर एक्सेस ऑपरेटर डिस्प्ले, ये डिस्प्ले को कॉल हो जाएगा, किस कौन से डिस्प्ले को कॉल होगा, डी वन वाले, डी वन डिराइव क्लास के, ठीक है ना, उसको कॉल होगा। जबकि ये जो डिस्प्ले है ये डी टू का जो डिराइव क्लास है उसको कॉल होगा, क्यों, क्योंकि ये देखिए आपने ऊपर इसको डिक्लेयर कर दिया है कि यार मुझे बेस क्लास में डी टू का जो पॉइंटर है उसको एक्सेस करना है, इधर से पता लगता है, ठीक है ना। तो ये वर्चुअल फंक्शन का कंसेप्ट यही है कि आपने फंक्शन को वर्चुअली यूज किया है। तो देखिए अब गौर से देखें, ये जो मैंने इसको कमेंट्स में लिखा है ये क्या मतलब है, अगर मैं इस तरह कर देता, ठीक है, बी और मेंबर एक्सेस ऑपरेटर और डिस्प्ले, यू कैन नॉट यूज दिस कोड हेयर बिकॉज द फंक्शन ऑफ द बेस क्लास इज अ वर्चुअल, अगर मैं इस तरह करता ना तो मैं इस तरह यूज नहीं कर सकता, क्यों, गौर से देखें, क्योंकि फंक्शन वर्चुअल ही है, इसको मैं यूज नहीं कर सकता। यू कैन नॉट यूज दिस कोड हेयर बिकॉज द फंक्शन ऑफ द बेस क्लास इज वर्चुअल, बात आई समझना, इस तरह मैं यूज करूंगा, क्योंकि पहले मैंने डिक्लेयर करना है पॉइंटर को, उसके बाद मैंने कॉल करना है, डायरेक्ट कॉल नहीं कर देना, जैसे देखे इसने डायरेक्ट कॉल किया, बी लगा दिया, ठीक है, और ऑपरेटर लगा दिया और डिस्प्ले लगा दिया, डायरेक्ट उसने कॉल कर दिया, तो कहते हैं आप वर्चुअल फंक्शन इस तरह कॉल नहीं करते, कॉल इस तरह करते हैं, पहले आपने पॉइंटर बताना है, ठीक है, फिर इस तरह डिक्लेयर करना है एट द रेट ऑफ डी वन, डी वन आपको बताया है कि वो है ऑब्जेक्ट है, उसके बाद फिर आप कॉल करेंगे वर्चुअल फंक्शन को, ठीक है। तो एक प्रोग्राम ये था और एक प्रोग्राम मैं कोडिंग के जरिए आपको समझाता हूँ, तो वो भी जरा बड़ा दिलचस्प है, आइए जरा देखते हैं कोडिंग की तरफ। फाइल में आए जी, न्यू में आए, सोर्स फाइल में आ जाए और शुरू करें बिस्मिल्लाह। इंक्लूड के अक्सर स्पेलिंग उससे गलत हो जाते, आई स्ट्रीम, ठीक है जी, और फिर इंक्लूड कोनियो डॉट एच,
अच्छा जी, हो गया। यूजिंग नेम स्पेस STD। ओके, अब आ जाए न्यू और से क्लास। एक क्लास बनाई जिसको कह देते हैं, क्या कह दें, इसका नाम कोई ऐसा दें कि चलें क्लास ए कर देते हैं। ठीक है जी, और पब्लिक, ठीक है पब्लिक। अब देखें, मैंने बताया कि वर्चुअल फंक्शन बेस क्लास में पब्लिक पब्लिक होता है, ठीक है। तो वर्चुअल रिजर्व, ठीक है। तो वाइड शो, ये वर्चुअल फंक्शन मैंने डिक्लेयर कर दिया। अब ये वर्चुअल फंक्शन का बॉडी है सी आउट, मैसेज दे रहे पेरेंट, पेरेंट क्लास ए, पेरेंट क्लास ए, ठीक हो गया। एंड एल कर दें, ठीक है, बस यहाँ ख़त्म, यहाँ बेस क्लास ख़त्म। और यहाँ जो है गौर से देखें, यहाँ बेस क्लास का अख्तिताम हो गया। अब मैं डिराइव क्लास कर रहा हूँ, ठीक है, क्लास बी। और डिराइव क्लास इस तरह करते हैं, पब्लिक पब्लिक ए, ये सुपर क्लास है यानी कि पेरेंट क्लास है, ठीक है। क्लास की बॉडी लगा दो पब्लिक, पब्लिक पब्लिक लगा दिया। वाइड शो, अब देखिए वही नाम जो ऊपर शो है वही क्लास, ठीक है, लेकिन इधर मैंने वर्चुअल का कीवर्ड नहीं लगाया। ओके, मैंने बताया था कि वर्चुअली बेस क्लास में लगता है। तो शो बॉडी दे रहे हैं, इसकी क्या शो करेगी, तो कोई मैसेज दे दे सी आउट, सी आउट दे दे चाइल्ड क्लास, और चाइल्ड क्लास बी, क्लास बी, ओके, उसको दे दे हैंडल, यहाँ ख़त्म हो गया, यहाँ बेस ठीक हो गया। अब यहाँ जो है ये डिराइव क्लास, यहाँ भी ख़त्म हो गई यानी क्लास बी। अब तीसरी दूसरी क्लास डिराइव क्लास बनाता हूँ, एक में दो डिराइव क्लासे बना लेते हैं, ठीक है, कि कंसेप्ट समझ आए आपको। तो डिराइव क्लास है वो भी किससे होगा जी, वही बेस क्लास से होगा ना, पब्लिक ए, ठीक है। अच्छा, यहाँ जो पब्लिक आपने लिखा ना, ये बड़ा, ये आप अच्छा है कि एक स्मॉल में लिखें क्योंकि मसला ना करें। देखें, हाँ देखें, स्मॉल में लिखे करें कि आप देखें, सही हो गया ना। नीचे आए, अब बॉडी ऑफ द क्लास दे दें, वो भी पब्लिक होगा। हाँ जी, क्या ले दें, कोई मैसेज दे दें, वाइड, पहले तो वाइड क्या शो, इधर भी शो का फंक्शन है, बॉडी ऑफ द फंक्शन दे दें, सी आउट मैसेज प्रिंट कर दें, चाइल्ड क्लास सी, चाइल्ड क्लास सी, ओके। एंड एल बंद हो गया। अब यहाँ बेस क्लास, और यहाँ जो है ना, ये देखें, ये डिराइव क्लास यहाँ खत्म, यानी कि दो डिराइव क्लासेस हो गए। अब आते हैं मेन की तरफ, इंट मेन, ठीक है, मेन की बॉडी शुरू कर दें। अब जरा गौर से, अच्छा, अब ए क्लास, ए बेस क्लास, अब इधर मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, तो ओ बी जे वन, ओ बी जे वन कर देते हैं। दूसरा बेस क्लास बी, तो इधर भी ओ बी जे टू, फिर तीसरी क्लास सी, ओ बी जे थ्री, तीन ऑब्जेक्ट हो गए, ठीक है। अब इधर मैं एक पॉइंटर भी डिक्लेयर करता हूँ, वो बेस क्लास के साथ, बेस क्लास स्पेस पॉइंटर किस तरह करेंगे, पिछले लेक्चर में पढ़ा है, स्टार पी टी आर, ओके, नीचे आए। अब उसको पी टी आर को किस तरह एक्सेस करते हैं, पी टी आर इज इक्वल टू न्यू के साथ ना, पहले पढ़ कर आए ना, ओ बी जे
अच्छा इधर आप न्यू ना करें तो काफी रहे, मतलब PTR इज इक्वल टू आप कर दें ऑब्जेक्ट को, डायरेक्ट कॉल करते हैं ना तो एट द रेट ऑफ कर दें, ये भी एक्सेस करने का एक तरीका है, एट द रेट ऑफ ओ स्मॉल OBJ1, ओके सेमीकॉलन, ठीक हो गया। अब उसको PTR पिछले लेक्चर में पढ़ा है आपने, ये वाला ऑपरेटर, ये ऑपरेटर कहलाता है, ठीक है। बोले आपको मैंने बताया था कौन सा ऑपरेटर है, मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, ठीक है, मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, ये पॉइंटर के साथ लगता है, ध्यान में रहे। और फिर इसको सॉरी इधर दे दे, ओके, एट द रेट ऑफ नहीं सॉरी, शो, शो का फंक्शन डायरेक्ट कॉल करे, जी बिल्कुल हो गया। फिर PTR इधर भी इज इक्वल टू OBJ1, पहले तो और इज इक्वल टू करें ना, हाँ ना, अच्छा इज इक्वल टू OBJ1 हो गया था, बी टू ठीक है ना, लेकिन इससे पहले एट द रेट ऑफ तो लगाए ना, नहीं तो एरर देगा। तो ऑब्जेक्ट को कॉल किया, सेमी कॉल लगाया, अब PTR मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, ठीक है, ओके, अब शो, ओके, ये दो ऑब्जेक्ट से ना, अब तीसरा ऑब्जेक्ट भी कर लेते हैं, PTR इक्वल टू एट द रेट किधर गई ये, ठीक है, OBJ3, तीन ऑब्जेक्ट थे ना, OBJ3, ओके, PTR मेंबर एक्सेस ऑपरेटर, ओके, शो, ठीक है। अच्छा ये गलती हो रही है, मैंने यहाँ यार सेमी कॉलन नहीं लगा रहा, सेमी कॉलन लाजमी लगाए ना, ये तो लाजमी लगेगा, ठीक हो गया। बस यहाँ प्रोग्राम खत्म हो गया, आप पहले इसको कर दें क्या, रिटर्न 0, ठीक है, इसको सेव कर दें, फिर मैं आपको समझाता हूँ प्रोग्राम को, नाम दे दें क्या, वर्चुअल फंक्शन, वर्चुअल फंक्शन, ठीक है, बस ये दे दें, बिस्मिल्लाह करें, एग्जीक्यूट करें F11। अच्छा गलती है, देख लें गलती क्या है जी। हाँ, क्लास इधर मैंने क्लास क्या किया हुआ, ये स्मॉल में देना, स्मॉल में दे भाई, स्मॉल में किया तो स्मॉल में देना, ओ सॉरी, ठीक है, हाँ अब हो गया सही। एग्जीक्यूट करें, हाँ, देखें जी, पेरेंट क्लास ए, चाइल्ड क्लास बी, चाइल्ड क्लास सी, ठीक हो गया ना, हुआ क्या है, गौर से देखें जी, पहले तो प्रोग्राम को समझें ना, प्रोग्राम को पहले समझें फिर आपको समझ आएगी। तो देखें ये जो क्लास ऊपर जो प्रोग्राम है इसमें कितनी क्लासेस हैं, तीन, क्लास ए, क्लास बी, क्लास सी। अच्छा क्लास ए जो है वो बेस क्लास है, क्लास बी और क्लास सी जो है वो डिराइव क्लासेस है, दो डिराइव क्लासेस हैं क्लास ए से जो डिराइव हुई हुई है, ठीक है, और इसमें टोटली कितनी क्लासेस हो गई, तीन, यानी कि एक पेरेंट क्लास है, ठीक है, वो क्लास ए है, जबकि क्लास बी एंड सी आर द चाइल्ड क्लासेस। अच्छा आप गौर से देखें, ईच क्लास हैज अ मेंबर फंक्शन शो, हर क्लास में शो मेंबर फंक्शन यूज हो रहा है, इधर भी, इधर भी, इधर भी, गौर से देखें, बेस क्लास में भी शो है, इधर बी क्लास बी में भी शो है, क्लास सी में भी शो है, ठीक है। द शो फंक्शन इन द पेरेंट क्लास इज डिक्लेयर एज अ वर्चुअल फंक्शन, ये गौर से देखें, अभी मैंने बताया था कि जो पेरेंट क्लास में जो शो हो रहा है वो वर्चुअल फंक्शन है, जबकि देखें इधर आपने वर्चुअल कीवर्ड नहीं लगाया, ठीक है, सिर्फ बेस क्लास में लगाते हैं, जैसा कि मैंने आपको बता चुका हूँ। तो क्लास जो पेरेंट क्लास है उसमें जो फंक्शन शो का फंक्शन है वो वर्चुअल है, अच्छा, जबकि क्लास बी और सी जो है वो उसको ओवर राइट कर रहा है, द चाइल्ड क्लासेस बी एंड सी ओवर राइट दैट फंक्शन, मेंबर फंक्शन ओवर राइड हो रहा है, ओके, फंक्शन ओवर राइडिंग आपने पढ़ कर आया पीछे देख लेना। तो द प्रोग्राम डिक्लेयर्स वन ऑब्जेक्ट ऑफ ईच क्लास, हर क्लास, अब यहां नीचे है, अब देखें हर क्लास की एक एक ऑब्जेक्ट है,
क्लास ए का ओबीजी वन है, क्लास बी का ओबीजी टू है, क्लास सी का ओबीजी थ्री है, यानी कि तीन ऑब्जेक्ट्स हैं तीनों क्लासेस की, ठीक है। इट आल्सो डिक्लेयर द पॉइंटर, इसमें क्लास ए का पॉइंटर भी है, ये ए का क्लास ए का पॉइंटर भी हमने डिक्लेयर किया है पीटीआर, ठीक है। क्यों यूज किया जी, इसलिए कि द एड्रेस ऑफ द ईच ऑब्जेक्ट इज स्टोर इन द पॉइंटर, हर द एड्रेस ऑफ द ईच ऑब्जेक्ट, हर एक ऑब्जेक्ट है, ये ओबीजे वन है, ओबीजे टू है, ओबीजे थ्री है, तीन ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है। तो एड्रेस ऑफ द ईच ऑब्जेक्ट इज स्टोर इन द पॉइंटर, पॉइंटर में इसका ऑब्जेक्ट का जो एड्रेस है वो स्टोर हो जाएगा, ठीक है। एंड शो फंक्शन इज कॉल्ड, और शो फंक्शन आपको पता है कॉल्ड, कॉल हो रही है, नीचे कॉलिंग हो रही है उसकी, ठीक है। तो ईच टाइम द शो फंक्शन इज कॉल्ड कॉरस्पॉन्डिंग फंक्शन इज एग्जीक्यूटेड, आप गौर से देखें, अब ये जो फंक्शन कॉल कर रहा है तो किस तरह क्या कंपाइलर को किस तरह पता लगेगा मुझे कौन से फंक्शन को कॉल करना है, क्लास सी के, क्लास बी के, क्लास ए के, किसके? तो यहाँ ओबीजे वन से पता लग जाएगा, ओबीजे वन पहला ऑब्जेक्ट है, तो जाहिर बात है पहला ऑब्जेक्ट है तो क्लास ए को कॉल करेगा, क्लास ए के जो वर्चुअल फंक्शन है उसको कॉल करेगा। अभी दूसरा शो जो है वो किसको कॉल करेगा, उससे पहले वाली लाइंस कंपाइलर को बता देती है कि यार आप ऑब्जेक्ट टू का जो, यानी कि ऑब्जेक्ट टू का जो ताल्लुक है वो किसके साथ है, क्लास बी के साथ, तो क्लास बी के शो को कॉल करो। इसी तरह ओबीजी थ्री का जो ऑब्जेक्ट है वो किसके साथ ताल्लुक है, क्लास सी, आप क्लास सी के शो को कॉल करो, ठीक हो गया ना। तो इस तरह इससे कॉलिंग होती है। तो द रीजन इज दैट व्हेन अ मेंबर फंक्शन इज डिक्लेयर एज अ वर्चुअल इन द पेरेंट क्लास एंड इज अ कॉल्ड विद पॉइंटर, द कंपाइलर चेक द टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट रेफर्ड, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट चेक करता है कि यार, कंपाइलर चेक करेगा द टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो इट एग्जीक्यूट द मेंबर फंक्शन अकॉर्डिंग टू द टाइप ऑफ द ऑब्जेक्ट नॉट टाइप ऑफ द पॉइंटर, कौन सा ऑब्जेक्ट आपका किस टाइप का है उसके मुताबिक ही ये कॉलिंग होगी। जिस तरह अभी मैंने बताया अब ओबीजे वन जो है वो क्लास ए के साथ ताल्लुक रखता है, ओबीजे टू जो है वो क्लास बी के साथ, ओबीजे थ्री जो है वो क्लास सी के साथ ताल्लुक रखता है, तो इसी तरह ये कॉलिंग होती है। अब गौर से देखें ये जो इसका आउटपुट आया, देखें पेरेंट क्लास ए, तो ये शो जो गया वो पेरेंट क्लास की तरफ चला गया, प्रिंट हो गया सी आउट। इसी तरह जो दूसरा शो जो है वो कॉल हुआ वो जाएगा क्लास बी की तरफ, क्लास बी की तरफ कॉल होगा। इसी तरह क्लास ये जो तीसरा शो है वो क्लास सी की तरफ कॉल होगा, चाइल्ड क्लास सी। तो इसे कहते हैं जी वर्चुअल फंक्शन का कंसेप्ट, ठीक हो गया ना। ये ओवरराइड हो रहा है फंक्शन, ठीक है, जो क्लास बी में और क्लास सी में जो फंक्शन यूज हो रहे हैं वो क्लास ए का जो वर्चुअल फंक्शन है उसको ओवरराइड कर रहा है, ओके। तो इट इज कॉल्ड वर्चुअल फंक्शन। तो उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी, फिर समझ ना आई जैसे मैंने शुरू के लेक्चर में बताया था कि एक दफ़ा सुनने से समझ नहीं आती, बार बार देखें लेक्चर को, दो तीन दफ़ा कंसेप्ट क्लियर करें, कोडिंग करें और सोचें समझें, तो फिर आपके जहनों में आस्ता आस्ता बैठेगा। तो पूरी कोशिश करता हूँ कि आसान अल्फाजों में समझाऊँ, तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और उसके सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, कि ताकि अच्छे अच्छे लेक्चर्स मैं आपके लिए अपलोड कर सकूं। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में दोबारा हाजिर होते हैं। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।